दोस्तों, एक स्प्लिट एसी में हायर इलेक्ट्रिसिटी बिल्स पे करना बेटर है या नया स्प्लिट एसी खरीदना? लॉन्ग टर्म में इनएफिशिएंट एसी ज्यादा महंगा पड़ता है। इलेक्ट्रिसिटी वेस्टेज हर मंथ रिपीट होता है। एफिशिएंट एसी फ्यूचर बिल्स कंट्रोल में रखता है, पर हमें इसके लिए यह ध्यान रखना है कि नया एसी जो खरीदे ये वो 2 या 3 साल बाद फिर से ये प्रॉब्लम क्रिएट ना करे। थ्रू आउट लाइफ टाइम या ड्यूरेबल रहे, उसकी क्वालिटी पे, कंप्रेसर पे, पार्ट्स पे ध्यान देना है। बट यू डोंट वरी, बेस्ड ऑन योर रिक्वायरमेंट्स मैंने आपके लिए कुछ बेस्ट सिलेक्टेड स्प्लिट एसी जिसमें हैवी डिस्काउंट, वारंटी, इंस्टॉलेशन और सर्विसेज है, वैसे सिलेक्ट करके स्क्रीन पे टैग किए। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें और फुल लेंथ स्प्लिट एसी बाइंग गाइड के लिए नीचे रिलेटेड वीडियो पे क्लिक करें।